दोस्तों, क्या आपके फ़ोन का आवाज़ कम हो गया है या फिर ये आपका जो स्पीकर रहता है फ़ोन का तो ये कोई ख़राब हो गया या फिर डस्ट जाने की वजह से इसका वॉल्यूम कम हो गया या फिर आपने इस फ़ोन को लिए हुए काफ़ी टाइम हो गया तो आपका फ़ोन का आवाज़ है वो धीरे धीरे कम हो जाता है। ऐसा कुछ आपके फ़ोन में भी प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों, तो आज ऐसी ट्रिक बताऊंगा दोस्तों। ये दो ट्रिक बताऊंगा मैं, इन दोनों ट्रिक को आप यूज करेंगे तो आपके फोन का आवाज 500 गुना ज्यादा हो जाएगा दोस्तों। ये ट्रिक आप कंप्लीट देख लेना तो आप भी समझ सकते हैं कि हाँ, मेरे फोन में कभी क्या होता है, किसी भाई का फोन आता है तो मुझे सुनाई नहीं देता है, मैं बात करता हूँ तो वो भी सुनाई नहीं देता है। तो काफी टाइम होने के बाद क्या होता है दोस्तों, फोन में धीरे धीरे स्पीकर या फिर रिंगर रहता है, उसका आवाज या वॉल्यूम धीरे धीरे कम हो जाता है। कम हो जाता है तो अब उसका ज्यादा कैसे करें, ये ऐसा कुछ वीडियो आप पे सर्च भी करते होंगे, आपको काफी वीडियो मिलेंगे भी। बट जो मैं तरीका बता रहा हूँ दोस्तों, ये वाला तरीका आपको आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। इसको दोस्तों रिंगर या स्पीकर बोलते हैं। इसमें प्रॉब्लम क्या आता है तो वो पूरा मैं डिटेल में बताऊंगा। आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, फेसबुक पर दे रहे हैं तो फॉलो कर लेना दोस्तों, वीडियो शेयर कर देना, एक लाइक जरूर कर देना। आप ज्यादा टाइम नहीं लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों मैं बता रहा था, रिंगर में अगर प्रॉब्लम है दोस्तों तो मैं आज आपको दो ट्रिक बताऊंगा। जो फर्स्ट ट्रिक है वो तो दोस्तों नॉर्मल है, कोई भी कर सकता है, बट मैं जो सेकेंड ट्रिक बताऊंगा उसको आप ध्यान से देखना। कहीं कुछ अगर आप मिस्टेक करेंगे, गलती करेंगे तो आपका वॉल्यूम है फ़ोन का वो ज़्यादा इंक्रीज नहीं होगा। अगर पूरा वीडियो कंप्लीट देखने के बाद अच्छी तरह से आप भी करेंगे तो आपका जो आवाज़ है दोस्तों बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा फ़ोन का। तो जो फर्स्ट ट्रिक है दोस्तों, आपको कोई भी एक मुकुली चीज़ लेना है या फिर कोई पिन लेना है। ये आपका रिंगर का जो यहाँ पे छेद रहता है दोस्तों, इन छेद में क्या होता है, कभी कभी डस्ट या मिट्टी कुछ फंस जाता है। इसके वजह से क्या होता है, आपका जो आवाज रहता है रिंगर का तो वो आवाज दब जाता है, जिसकी वजह से वो कम आवाज आता है। तो फर्स्ट में आपको क्या करना है, धीरे धीरे, ज्यादा नहीं अंदर जाने देना है। अगर ज्यादा अंदर आप घुसा देंगे तो आपका रिंगर या स्पीकर के टच हो जाएगा तो खराब हो सकता है। इसमें जितना डस्ट है धीरे धीरे करके आप इस तरह से आप निकाल लीजिए दोस्तों। लगभग 5 से 7 मिनट आपको लग सकते हैं धीरे धीरे, लेकिन निकालना है। अगर डस्ट निकालने के बाद आप कोई भी यूट्यूब पे वीडियो देखेंगे दोस्तों तो उसमें अगर आवाज अच्छी तरह आ जाती है तो सेकेंड ट्रिक आपको नहीं अपनाना है। इस प्रकार से आप इसको क्लीन कर लेना। और अगर फोन आता है इसमें आवाज कम आ रहा है दोस्तों तो इसमें भी आप धीरे धीरे कोई नुकीली चीज ले लेना और यहाँ से धीरे धीरे इसको साफ कर लेना तो आपका आवाज ज्यादा हो जाएगा दोस्तों। फर्स्ट ट्रिक तो ये था दोस्तों। अब जो सेकेंड ट्रिक है दोस्तों वो भी बहुत ही कमाल की है। आपको प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड कर लेना दोस्तों, ये वॉल्यूम बूस्ट। इसको दोस्तों आपको डायरेक्ट डाउनलोड नहीं करना है, जो मैं बता रहा हूँ वो सेटिंग सीखिए पहले, उसके बाद इसको डाउनलोड करना है। कौन सा ऐप है, कहाँ से डाउनलोड करेंगे तो वो लास्ट में मैं वीडियो में बताऊंगा दोस्तों। जैसे मैं इस ऐप पे क्लिक करता हूँ दोस्तों तो ये पूरा ओपन नहीं होगा, जैसे पूरा स्क्रीन में ओपन होता है वैसे पूरा ओपन नहीं होता दोस्तों। इसमें इतना ही सेटिंग खुलता है। जैसे यहाँ कोने में आप देख रहे हो, यहाँ सेटिंग का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। और जैसे आप क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार का सेटिंग यहाँ पे आता है। यहाँ पे सेटिंग्स का एक ऑप्शन आपको फिर मिलता है तो इस पे आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, मैक्सिमम यहाँ पे कितना दिया हुआ देखो, ये जेन्युइन है जो यहाँ पे एप्लीकेशन में हमें मिलता है 60%। बट हमें यहाँ क्या करना है, 80% पे क्लिक कर लेना है और यहाँ छोड़ देना है। फिर आप इस पे क्लिक करेंगे तो देखेंगे देखो 80% यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। आप यहाँ से जैसे ही बैक आते हैं दोस्तों, यहाँ पे फिर आपको देखो एक तो वॉल्यूम का ऑप्शन मिलता है और एक बूस्ट। ये जो बूस्ट वाला है दोस्तों मेन ये वाला पॉइंट ही रहता है। तो हमको यहाँ वॉल्यूम तो जो जितना मर्जी आपको 100% करना हो, 50% करना हो तो वो आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ 100% कर लेता हूँ दोस्तों। अब बूस्ट में क्या करना, आपको यहाँ से लगभग 20 पे जाना, पहले तो 20 पे कर लेना टिक। और टिक करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, अपना यूट्यूब पे वीडियो चला के देखना है कि आवाज बढ़ा या नहीं बढ़ा। अगर थोड़ा फिर आपको कम लग रहा है तो यहाँ पे आप 30 कर सकते हो। 30 करने के बाद दोस्तों फिर आप अपना यूट्यूब पे वीडियो या कुछ और वीडियो चला के देखेंगे तो आवाज में कुछ फर्क आपको जरूर महसूस होगा। अगर फिर भी नहीं हो रहा दोस्तों तो आप 40 या 50 तक कर सकते हो इसको।
50 के बाद आपको ज़्यादा नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि आप अगर ज़्यादा करेंगे तो आपका स्पीकर पहले खराब था उससे ज़्यादा भी खराब हो सकता है। तो मैं तो आपको यही सलाह दूंगा कि आपको 50% तक, पहले तो आपको 20 पर ही करके चेक करना है, 20 के बाद 30 पे करना है, 30 के बाद फिर 40 पे कर लेना या फिर 50 पे कर लेना दोस्तों। इनमें अगर कहीं भी एडजस्ट होता है, आपका आवाज़ अच्छा से आना स्टार्ट हो जाता है, तो आप वहीं पे सेट कर देना है और बैक आ जाना दोस्तों। तो इस प्रकार से आपको क्या होता है, आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं तो आपको सुनाई नहीं देता है, कोई मूवी देखते हैं तो वो आपको सुनाई नहीं देता है, क्योंकि आपका स्पीकर में या तो डस्ट की वजह से प्रॉब्लम आ जाता है या फिर काफी पुराना आपका मोबाइल हो चुका है, तो उसकी वजह से भी आपका स्पीकर में या रिंगर में कुछ प्रॉब्लम आ जाता है और वॉल्यूम कम हो जाता है उनका। तो आप इस तरह से आप वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं दोस्तों। ये इतना काम यहाँ पे कर देना दोस्तों। ये काम आपके पास कोई भी मोबाइल हो सकता है, ओप्पो, वीवो, रियलमी या फिर एमआई का, रेडमी का, जो कंपनी हो आपके पास, जिस कंपनी का फोन है उस कंपनी के फोन में ये वाला तरीका आप यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों आपको जो ये एप्लीकेशन है कहाँ से डाउनलोड करना है तो वो मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे आपको अपने प्ले स्टोर में चले जाना है। प्ले स्टोर को जैसे ही ओपन करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पे आपको सर्च वॉल्यूम बूस्टर गुडिव, ये वाला एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। जो मैंने सेटिंग बताया सेम कर लेना दोस्तों, आपका वॉल्यूम जरूर बढ़ जाएगा। आपका स्पीकर या रिंगर का जो आप यूट्यूब पे वीडियो देखेंगे उनमें आवाज़ ज़्यादा जरूर हो जाएगी। अगर आप किस मोबाइल में ये ट्रिक अपना रहे हैं और आवाज़ ज़्यादा हुआ या नहीं हुआ दोस्तों, आप कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करना, वीडियो शेयर करना दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।